बैटमैन। तो यार बैटमैन कितनी दफा कहा यार इस तरह मत किया करो यार, डर लगता है एकदम से यार, मत किया करो इस तरह। यार तुम एक बात तो बताओ चमगादड़ का बच्चा, ये दोपहर का वक्त तुम बाहर कैसे निकला हुआ है? यार तू इसको छोड़ यार, ये देख मेरी अम्मी ने अलग से मेरा दुपट्टा धो दिया यार, देख कैसे पापड़ हो गया है। ये देख यार, ये देख कैसे हिल रहा है यार, ये देख बैटमैन का देख कितना अच्छा लग रहा है यार, ये क्या बदतमीजी हुई यार। यार खैर कोई बात नहीं, वैसे भी तुम्हें सब खूबसूरत लग रहा है, क्या बोले। थैंक यू यार कप्तान अमेरिका, यकीन करो थैंक यू यार। आयरन मैन आ रहे, आयरन मैन आ रहे। वो यार दिख रहे हैं हमको। यार तुम लोगों ने थिक्का पार्टी कर ली और मुझे बताया भी नहीं है? वो नहीं यार, किसने कहा, हम लोगों ने तो ऐसे कुछ भी नहीं किया। झूठ बोलने की जरूरत नहीं है सुपरमैन, बैटमैन ने ना पार्टी की सारी पिक्चर अपलोड कर ली है फेसबुक पे। खबीस का बच्चा, इसके अलावा भी कुछ और बोल लिया करो। कल हमने इसको फेसबुक पे मैसेज किया सलाम अलैकुम, इसने नीचे लिखा आई एम बैटमैन। खैर छोड़, तू ये बता तुझे जो गाड़ी फोड़ने का केस चल रहा था उसका क्या हुआ? यार कसम एक झमेले में फंस गए, अभी भी 5 बजे कचेरी जाना है हमको। खैर यार तुम लोग ये सब छोड़ो, तुम लोग ये बताओ तुम लोगों को नल्ला निहारी खाने का कोई मूड है? हाँ हमारा थोड़ थोड़ दिल कर रहा है। क्या बोलता है आयरन मैन? हाँ चलो चलो यार चलो। चलो यार चलो। वो छिमकादड़ आ रहे नहीं आ रहे तुम हम लोग साथ? दफा करो यार, इसका बस बैटमैन लगाएगा। चलो यार, ये नल्ला निहारी। इसको बगैरत को देखो सर। 12 seconds later. आयरन मैन इसके पास से गाड़ी निकालो, चेक करो, देखो हिलता है नहीं हिलता है। कैसे लड़की का तरह चीखा है बैटमैन का बच्चा।